सानू किना तू प्यारा साडा रब जानदा नी साडा रब। दोस्तों स्वागत है एक और नई वीडियो में। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे और हमारी ओर से प्यार भरा नमस्कार। ये मुकेश भाई है और एक माइक लाया था मैं, बहुत दिन हो गया मेरे पास एक गाने वाला माइक है जिससे गाते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों ये मेरे पास रखा हुआ था तो मैं बहुत पहले मंगाया हुआ था। तो आज हम आपको गुनगुना के, मुकेश भाई थोड़ा गुनगुनाएंगे, आपको दिखाएंगे। सिंगिंग थोड़ा भी हमको गाना आता है लेकिन उतना गा नहीं पाते, तो आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखना। ले मुकेश भाई कुछ सुनाओ, ऑडियंस को सुनाओ थोड़ा हमारी। तुम थे हमारे अब गैर हो गए, तुम थे हमारे अब गैर हो गए, सारे जज्बा जुबैर हो गए। तुम थे हमारे अब गैर हो गए, सारे जज्बा जुबैर हो गए। लेकिन मुझे भूल ही न जाना, तू हमें याद रखना, तू हमें याद रखना, तू हमें याद रखना, तू हमें याद होने दिल दे हर टुकड़े पे तेरा नाम लिखा, जिन्हें टुकड़े होने दिल देने की नहीं, पीता हूँ गम भुलाने को, मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ गम भुलाने को, तेरी यादें मिटाने को, तेरी यादें मिटाने को, पीता हूँ गम भुलाने को। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर आगे ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।